नमस्कार दोस्तों, प्रेम यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। प्रेम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में रहे को बेल आइकन को दबाइए। वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। देखिए एसी रिमोट कैसा करता है। देखिए, जान के आपको भी काम करने में आसानी रहेगा। सीखिए। एसी ऑन करने का बाद छोटा वाला वाल्व बंद कर देना, क्योंकि कंप्रेसर पूरा गैस खींचने का बाद 10 सेकेंड का बाद आप बड़ा वाला वाल्व बंद करने का साथ एसी भी बंद करना चाहिए, क्योंकि दोनों वाल्व बंद करने के बाद एसी नहीं चलना चाहिए। उसका बाद आप नॉट बोल्ट दोनों ओपन कर सकता है। आप मेन वायर इसका आउटडोर से निकाल देना, क्योंकि निकालने से पहले नीचे से इंडोर से एमसीबी को बंद कर देना चाहिए। आउटडोर पूरा रिमूव हो गया। अभी इंडोर रिमूव करना चाहिए।